इससे पहले अभी दिखाऊंगा। जब पापा से पूछना, जैसे आपके पापा के थे ना बाल लंबे लंबे लगते जटे, हाँ वैसे थी मेरी। अभी तो कटाया है दीपावली में। क्यों कटाए हुए? वैसे मजा नहीं आता ना यार। कितना सुंदर लगते हैं, हैंडसम बॉय। पूछ लो उनसे, पूरी ब्रिज भैया से पूछ लो। फोटो दिखाओ। अभी दिखाता हूँ फोटो। वीडियो बन गई है भैया। अरे जब तुम्हें दिखेगी तब पता चल जाएगा। छोड़े हाँ जी। ऐसा लग रहा है आने रजाई वाली फीलिंग। बना ले। अरे वीडियो में भी यही रिकॉर्ड हो रहा है। आगे बैठ के मन कर रहा था।